Guys, itu tuh stiker lagaw karena na mari ase ena mara bisi ke lagaw la ase moi tate khare hote. Hello friends, apni sab te welcome grise mole channel da aro na paurina aro achivi ekta apni step by step pehla moi banai na dekha raise libi achi to moi explain gura apni de aro apni tan ma gura saina apni bi kurole sabte banale tyre banala lina hai ase de to last tak skip na guna sai dekhi sai de morning kam suru ase de T plus duita chinda baise aro itu ase achila kam. So guys, इधर बाय ट्यूबलेस बना ट्यूब बना ले ऐसे ट्यूबलेस आगे के बनाया था ना बस ट्यूब ला बनाए ऐसे तो ताई निप खुली ऐसे दे वीडियो स्टेप बाय स्टेप ना प्रेस करे दे ना मोले अरे पलटी करी ना अरे प्रेस करो दुईटा साइड भी किरो लगे ना करे रा सभी तो स्टेप बाय स्टेप हमने भी करो ला आसानी हो पहला मान ना इधर चेक ना था हमने तारीख थिंग बाय चपा रही थी लेकिन मेहनत तो लग पिछले लगी है इधर तभी ना खुले मान चाय जाते हैं बना दूँगे रा चेक ना था कारा थिंग बाय चपा ना नाम रही थी लेकिन अच्छी तो इधर बात तापा ना एक पर नाम आये थिंग डे टेम्परेरी नहीं नाम दी चपा और पिछले वक्त इतु ट्यूब डबल हला बना एक्स्ट्रा ट्यूब फाटाई दी ना बाहर तो इधर भी सबो किना बाबू इधर पैकिंग दिसे को आदंडे ट्यूब फाटाई दी आकी के ओलाई दा पिन हाली से और इधर पीछे के हवा तीना चेक करोलेस जैसे चिंता तभी तो ताई पैकिंग दिए सो ना पैकिंग दिया के फोल्डिंग हो जाए तो दिसे इधर बाय काटी है इधर बा पैकिंग दिया भी एक ताकि टायर ओवर बिया हो जाके दिया फाल से न होले पैकिंग तो नेतिया फाल से के लिए ट्यूब फाटाई दी रही ना गाइस इधर तो स्टिकर लगाओ लगाने ना मारे ऐसे इना मारा बिसी के लगाओ ला ऐसे मुझे तो देखा रहे होते गोम लगाओ ले ऐसे सही गोम इना लगाओ गोम अलग ठिबो हाथ पालप ले पाओ कितने वाले भी स्टिकर बा गोम दा लब स्प्रेड लगाओ लगे गोम दा लब सी लगाओ लगे और स्टिकर दा गोम लगा जगह वाला छुटू लगाओ लगे तो सभी इधर से गोम दा लब पहाड़ भी थाको लगे और स्टिकर इना आओ लगे और स्क्रैच कराते तो भी एक्स्ट्रा स्क्रैच करो भी नहीं न होले तो हवा खुशी से और इधर पीछे के ना रोलर पेराल दियो रोलर कोई ना किना कोई से मुझे भी नाम भी ले इतना हवा दी ऐसे इतना लगाई दे स्टिकर तो ऐसे दे सही इना करे तो हवा दी से तो दूसरा के लिए कैसे ना नहीं अरो सर्फ ला पानी बा चेक करो इना चेक करो दे स्टेप वन बाय स्टेप सिक्योर ले करने बना लावी दी ऐसे दे अच्छी तो चुट्टी चिंदा रही से ले पर्पल अलग ना पिलान बाल बस सब लगाए ना भीतर बाहर सब तो लगाए ना ट्यूब लगाओ थलाए ना चेक करे तो गाइस इतना ताई पूरा चेक करे से तो चिंता पाइसे आरो ना आरो तो चिंता रो नहीं हाँ इन्हें चेक करे
तो गाइस इतु पिछे के तो हवा फैलाई दिए पिन खुली ना ना फैलाई दिया पिछे के पूरा चिपता गुना पिछे के इना खाले 1 by 1 गुना इना टाइट करो ये इना करो round guna halibo de tes 1 by 1 round guna aina rotate guna aina hali khatam ho edi bichige first pura check karo tip alman mi pahar de na rakhi do lage guna aru edi bichige thing ba first chepana guna ma liver kurse bole to tip phatai di na ना चेपाना पूरा नामाई दिबो लास्ट लिवर द अलप चाका चाका यूज करो पिछवा कला राउंड बना हम चाहिए तो तेरा पिन हालिबो आगे के ओलाई दिला तेरा पोलाई से आयस तने छ फाइनली खत्म हुई दे इधर कस्टमर थी बोले बाकी ऐसे मीटर चेक करो यानी बैक साइड ला 30 रो दिवो लगे 30 दिवो लगे बैक साइड ला मीटर बाइक ला सब खत्म हुई से इधर दिवले बाकी ऐसे तो ताई लीकेज खान चेक करे ऐसे तो इधर तान पूरा केप पूरा खत्म हुई दे तो सब मानु के थैंक यू लास्ट तक साइड दिया करने अच्छी करने मान तक के तो गाइस इधर तक इसे दे अचिला टायर बनाना तो आपने इजी ऐसे निजो भी साइना बनाओ पारो फिर इजी ऐसे अच्छी के लिए ना पागी है ना सब मानु फोन बा साइना बनाओ पारे तो इमरजेंसी के निजो मानु मैकेनिक ना पार्टनर इना बना भी दे ना आपने तो शेयर करे ऐसे तो अच्छी करने मानी तो नेक्स्ट वीडियो को लग पारे बाय बाय